हेलो फ्रेंड्स, यदि आप चाहते हैं कि आपका आम का प्लांट जल्दी से ग्रोथ करे तो उसके लिए आपको फ्रेंड्स एक काम करना है। और अभी बरसात का सीज़न स्टार्ट होने वाला है तो आप अपने प्लांट्स में जो है तमाम जो न्यूट्रिशन आम के पौधे को चाहिए आप वो डाल के और आप आम के पौधे की अच्छी तरह से गुड़ाई करके और इसमें वाटरिंग करते हैं। ये प्लांट देखिए मेरा सिर्फ 6 मंथ का प्लांट है और कितनी अच्छी ग्रोथ पकड़े हुए हैं। फ्रेंड्स, आप भी जल्दी कीजिए, अपने मैंगो प्लांट्स को न्यूट्रिएंट डालिए। थैंक यू।